बिट्टू बना मोदी भूत। प्लेन में आत्मा का आतंक। एक शांत रात थी। फ्लाइट बोइंग 787 हवा में उड़ रही थी। सब कुछ सामान्य लग रहा था। तभी अचानक एक भयानक आत्मा प्लेन में घुस आई। उसका नाम था मोदी भूत। चिल्लाने लगे, लाइट्स बंद बंद सी होने लगीं और पायलट बेहोश हो गया। प्लेन अब काबू में नहीं था। तभी सिग्नल गया सुपर हीरो बिट्टू तक। बिट्टू ने तुरंत अपनी फ्लाइंग बाइक निकाली और प्लेन की ओर उड़ चला। उसने प्लेन के अंदर घुसकर भूत से मुकाबला शुरू किया, लेकिन मोदी भूत बहुत शक्तिशाली था। बिट्टू की सारी कोशिशें नाकाम रहीं। तभी एक छोटा बच्चा अवी चिल्लाया, भैया एक मंत्र बोलो, सत्यमेव जयते। भूत भाग जाते। बिट्टू ने जोर से मंत्र बोला। एक तेज रोशनी हुई और मोदी भूत गायब हो गया। प्लेन सुरक्षित लैंड हो गया। सबने तालियां बजाईं। बिट्टू मुस्कुराकर बोला, हीरो बनने के लिए ताकत नहीं, विश्वास चाहिए।